माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक और आपके साथ प्रोडक्ट का रिव्यू लेकर के आ गई हूँ, जो कि है नेचर श्योर का अग्नि मंत्रा वेट लॉस प्रोडक्ट। और मैं आपको पहले बता दूँ कि ये प्रोडक्ट जो है वो आपके वेट लॉस में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। लेकिन जब तक आप अपनी वेट लॉस जर्नी में डाइट और एक्सरसाइज को इन्वॉल्व नहीं करते हैं तो कोई भी ऐसा टैबलेट या कोई भी ऐसा प्रोडक्ट नहीं है जिससे आपका वेट लॉस बहुत आसानी से हो जाए। तो मैं आपको एक डिस्क्लेमर यहाँ देना चाहूँगी, अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो आपको साथ ही साथ में, अगर आप वेट लॉस के लिए इस पिल्स को लेना चाहते हैं तो साथ ही साथ में आपको एक्सरसाइज, डाइट, प्रॉपर डाइट ज़रूर लेनी होगी, जो तभी आपका वेट लॉस हो सकता है। तो चलिए अब देख लेते हैं इस प्रोडक्ट के बारे में कि ये क्या क्लेम करता है और ये कैसा है। सबसे पहले इस प्रोडक्ट के पैकेजिंग की बात करते हैं। अगेन इसकी पैकेजिंग एक कार्डबोर्ड की पैकेजिंग है। ये देखिए बहुत आराम से ये ओपन हो जाता है। इसके ऊपर ऐसा करके एक ये फ्लिप लगा हुआ है। अंदर ये कांच की ये प्लास्टिक की बॉटल है, गोल्डन कलर का लिड है। आप जब इसे ओपन करते हैं तो इसमें एक कागज़ का भी लिड लगा हुआ है, कॉटन है और अंदर उसके पिल्स हैं। तो ये जो पिल्स हैं इनको आप खाएंगे, आप इसको कंज्यूम करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा अपने वेट लॉस की जर्नी में। तो इनको कैसे लेना है, क्या करना है, चलिए अब अपने वीडियो में मूव ऑन करते हैं। ये है नेचर श्योर का अग्नि मंत्रा वेट लॉस फार्मूला और ये 100% नेचुरल है, सेफ़ है और इफ़ेक्टिव है। इसमें 60 पिल्स हैं, यहाँ पे देखिए साफ साफ मेंशन है। तो अगर आप चाहें तो आप अपनी वेट लॉस की जर्नी में इसको आप ले सकते हैं, लेकिन इसको लेने से पहले आप एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें। और आप इसको अगर लेना चाहते हैं तो इसके साथ साथ आपको दिन में प्रॉपर डाइट लेनी होगी और उसके साथ एक्सरसाइज करना होगा। दिन में 2 बार, सुबह और शाम आप रनिंग भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे इसकी प्राइस भी लिखी हुई है, ये है 1790 रुपीज़ की। और इसकी यहाँ पे शेल्फ़ लाइफ भी लिखी हुई है। ये बना है मई 2019 में और अप्रैल 2022 तक चलेगा। ये इसको आपको सूखे और ड्राई प्लेस में रखना है और यहाँ इसके सारे इंग्रेडिएंट्स मेंशन है, आप देख सकते हैं। इसका डोजेस भी लिखा हुआ है और ये इसको किस तरह से लेना है वो मैं आपको बता देती हूँ। आपको इसको सुबह शाम खाली पेट लेना है, वो भी ल्यूकवार्म वाटर से। लेकिन जब आप इस पिल्स को यूज़ कर रहे हैं तो आपको तली भुनी चीज़ों से बचना है। मतलब कि आपको ये नहीं कि आप पकौड़े भी खा रहे हैं साथ में आप ये दवाइयाँ भी खा रहे हैं, तो आपको ऐसा नहीं करना है, तभी ये आपको हेल्पफुल होगा। और आप इसको लेने से पहले एक बार ज़रूर अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें ग्रीन कलर की पिल्स हैं जो कि 60 है, तो आपको दिन में 2 बार लेनी है। वो 1 महीने आराम से चलेगी और आपके वेट लॉस में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। ये नेचुरल है, आयुर्वेदिक है, इसलिए मैं आपको रिकमेंड करती हूँ। आप चाहें तो आप इसे खरीद सकते हैं। एक बात और मैं आपको कहना चाहूँगी, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं या आप ब्रेस्ट फीड कराते हैं बच्चों को तो आप इसको बिल्कुल भी मत लीजिएगा और इसे छोटे बच्चे भी नहीं ले सकते हैं। तो आप ये बात ज़रूर ध्यान रखिएगा। उसके बाद आप इसे गर्ल चाहे बॉय कोई भी ले सकता है, मतलब मैन वुमेन कोई भी इसको यूज़ कर सकता है। तो अगर आपको ये अच्छा लगे तो मैं इसकी लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाल दी है, आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। तो चलिए फिर, और अब मैं आपसे एक बात और कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे ही अच्छे वीडियो और व्लॉग्स देखने के लिए। तो आपको मेरा ये रिव्यू अच्छा लगा होगा नेचर श्योर अग्नि मंत्रा वेट लॉस के बारे में। अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चैनल पे पहली बार आया तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं आपको अपने एक और अच्छे से इंटरेस्टिंग से व्लॉग और वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।